खतरनाक लहर में एक भाई गिर गया। देखो ठंड का महीना, ऋषिकेश में राफ्टिंग फिर भी चल रही है और ये आता है खतरनाक लहर। तो अब देखना भाई बोट इतनी तेज टकराएगा कि गाइड भैया भी गिरेंगे और क्लाइंट भैया भी गिरेंगे। ये देखो देखो भाई, वेव में शोल्डर डिस्लॉक होना आम बात है। हमारे गाइड भैया का भी शोल्डर डिस्लॉक हो जाता है। ये देखो चढ़ने की कोशिश करते हैं लेकिन वेव में चढ़ नहीं पाते, तभी हेल्प करता है दूसरा गाइड। तुरंत जाते हैं क्लाइंट के पास, पहले उससे पैडल लेता है फिर उसको रेस्क्यू करता है तुरंत। देखो भाई रेस्क्यू करते ही भाई तुरंत जाता है अपनी सीट पर पीछे, और तब इनका रिएक्शन देखो, सब लोग ना एक दूसरे पे हंसते हैं भाई। और मैं हर शनिवार को ऐसी वीडियो लाता रहता हूँ, आप सब्सक्राइब कर सकते हो अगर आपको ऐसी वीडियो पसंद है। ओके बाय बाय, हेलो सब्सक्राइब।